हेलो हेलो। तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अमेजॉन के एक अमेजिंग प्रोडक्ट के बारे में, जिससे आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं। इसके बारे में हम चलिए डिटेल से जानते हैं। तो अमेजॉन के इस अमेजिंग प्रोडक्ट का नाम अमेजॉन इको स्पॉट है। यह एक प्रकार का स्मार्ट स्पीकर है जो अमेजॉन एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट के साथ आता है। इसमें आपको एक 2.5 इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है, जिसका यूज आप वीडियो कॉलिंग करने या नोटिफिकेशन देखने या अन्य कार्य में कर सकते हैं। इको स्पॉट को आप वॉइस कमांड देकर कंट्रोल कर सकते हैं। ये आपके स्मार्ट होम डिवाइस को मैनेज करने में आपका मदद भी कर सकता है।